बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आने वाले 8 से 10 रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और कहां कहां आंधियों और बारिशों के इम्कानात हैं और मानसून की बाकायदा बारिशें कब शुरू होंगी। महकमा मौसमियात और मौसमियाती मॉडल्स की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाज़िर हों। व्यूवर्स, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो बराए मेहरबानी दुरुस्त अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आज से 30 जून तक जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों और सिंध के भी ज़्यादातर इलाकों में मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहेगा। खातर खा बारिश के कोई ख़ास इम्कानात नहीं हैं, सिर्फ चंद मकामात पर लोकल डेवलपमेंट हो सकती है। अलबत्ता शदीद गर्मी के बायस इन इलाकों में शदीद आंधी मट्टी के तूफ़ान चल सकते हैं। कराची में इस दौरान मौसम कदरे खुशगवार रहेगा और वक्तन फ़वक्तन समंदरी बादलों की आमद से सुबह और रात के औकात में बूंदाबांदी के चांसेस होंगे। दूसरी तरफ 24, 25 और 26 जून को मगरबी हवाओं और कुछ मानसून हवाओं के मिलने के बायस लाहौर, सरगोदा, सियालकोट, फैसलाबाद, खित्ता पठुहार, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत बालाई और वस्ती पंजाब के इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि लिया, भक्कर, डीजी खान समेत मगरबी पंजाब के चंद एक इलाकों में भी गरज चमक और आंधी के साथ बारिश हो सकती है। जबकि इस दौरान पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में शदीद और तूफ़ानी आंधी भी चल सकती है। बारिशों के इस सिलसिले के बाद मानसून बारिशों का ताकतवर सिलसिला इंशाअल्लाह जुलाई के शुरू होते ही पंजाब के ज़्यादातर बालाई और वस्ती और कुछ जनूबी और मगरबी इलाकों में बारिशों का बायस बनेगा। पंजाब के अलावा शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, पिशावर, कोहाट समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी आइंदा 3 से 4 रोज़ के दौरान कहीं कहीं गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश के अच्छे इम्कानात हैं। इन इलाकों में जुलाई के शुरू होते ही मानसून की मूसलाधार बारिशों के इम्कानात भी काफ़ी रोशन हो चुके हैं। अगर बात की जाए कि मानसून की बाकायदा मूसलाधार और तेज़ बारिशें पाकिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में कब शुरू होंगी, तो नाजरीन, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आइंदा 1 हफ़्ते तक मानसून सुस्त रवि का शिकार रहेगा। लेकिन नाजरीन, इंशाअल्लाह जुलाई के पहले हफ़्ते के दौरान मानसून अपनी धुआंधार फार्म में वापसी करेगा। पंजाब, कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर बालाई और वस्ती इलाकों में तेज़ बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा, जबकि सिंध और बलूचिस्तान के जनूबी इलाकों और जनूबी पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में जुलाई के दूसरे हफ्ते के दौरान मानसून की बाकायदा मूसलाधार बारिशों का सिलसिला इंशाअल्लाह शुरू होगा। नाज़रीन, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।